जय माँ भारती। हिमगिरी की एक धवल शिखा पर पवन चली बड़ी पावन सी थी। हिमगिरी की एक धवल शिखा पर पवन चली बड़ी पावन सी थी। सूर्य देव की केसरिया चादर बड़ी ही मन भावन सी थी। ठंडक देते हिमखंडों से भारत माँ की गोद भरी थी। गोद में ही बैठे थे कि अब अंधियारी रात चढ़ी थी। ठंडक देते हिमखंडों से भारत माँ की गोद भरी थी। गोद में ही बैठे थे कि अब अंधियारी रात चढ़ी थी। नमस्कार साथियों, कैसा दृश्य होगा जब उन कायर चाइनीज सैनिकों ने हमारे वीरों के ऊपर आक्रमण कर दिया। वो धोखे से किया हुआ वार और उसके ऊपर फिर जब हमारे वीरों ने वो प्रत्युत्तर दिया होगा, कैसे सिंगों से वो गरजे होंगे, क्या उस युद्ध का दृश्य होगा। मैं आज अपनी कविता के माध्यम से वो दृश्य आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। हिमगिरी की उस एक धवल शिखा पर पवन चली बड़ी पावन सी थी। सूर्य देव की केसरिया चादर बड़ी ही मन भावन सी थी। ठंडक देते हिमखंडों से भारत माँ की गोद भरी थी। गोद में ही बैठे थे कि अब अंधियारी रात चढ़ी थी। देखा तभी की धवलगिरी पर शत्रु चढ़ते जा रहा है। देखा तभी की धवलगिरी पर शत्रु चढ़ते जा रहा है। हाथों में हथियार लिए वो आगे बढ़ते जा रहा है। हम भारत माँ के वीर सिपाही, हम भारत माँ के वीर सिपाही कायर की चाल समझ न पाए। हम भारत माँ के वीर सिपाही कायल की चाल समझ ना पाए। जब वार हुआ था पीठ पर तो एक पल को तो संभल ना पाए। हम भारत माँ के वीर सिपाही कायर की चाल समझ ना पाए। जब वार हुआ था पीठ पर तो एक पल को तो संभल ना पाए। शत्रु बढ़ते जा रहे थे, मार काट मचा रहे थे। वीर हमारे बड़ी मुश्किल से एक दूजे को बचा रहे थे। अचानक हुआ हमला था वो। तभी सिंहों की टोली में भारत का जय जयकार हुआ। तभी सिंहों की टोली में भारत का जय जयकार हुआ। टूट पड़े थे वीर हमारे, शत्रु का संहार हुआ। तभी सिंहों की टोली में भारत का जय जयकार हुआ। टूट पड़े थे वीर हमारे, शत्रु का संहार हुआ। काटो काटो हर एक को काटो, एक मरे तो दूजा काटो। काटो काटो हर एक को काटो, एक मरे तो दूजा काटो। वक्त आ गया समर भूमि को शत्रु की लाशों से पाटो। जो अंधियारा चढ़ता जाए, जो अंधियारा चढ़ता जाए, वीरों का जोश बढ़ता जाए। हाथों से हाथ लड़ते जाए, सीने से देखो सीना टकराए। जो जो अंधियारा चढ़ता जाए, वीरों का जोश बढ़ता जाए। हाथों से हाथ लड़ते जाए, सीने से देखो सीना टकराए। वीर हमारे समर भूमि में शत्रु पर भारी पड़ते जाए। भुजा उखाड़ी शीश हटाए, शत्रु देखो अब घबराए। वीर हमारे समर भूमि में शत्रु पर भारी पड़ते जाए। भुजा उखाड़ी शीश हटाए, अब देखो शत्रु घबराए। रणमत वाले रणभूमि में अपना कौशल दिखा रहे थे। शत्रु की भारी संख्या पर भी उनके पांव डिगा रहे थे। अब देखो शत्रु भाग रहा था, अब देखो शत्रु भाग रहा था। त्राहि त्राहि पुकार रहा था। वीर हमारा समर भूमि में शत्रु को ललकार रहा था। हर वीर हमारा समर भूमि में शत्रु को ललकार रहा था। अरे धूर्त कायरो सिंह गुहा में तुम क्या विचरण करने आए। अरे धुर्त कायरो सिंह गुहा में तुम क्या विचरण करने आए। क्या नहीं जानते रण कौशल जो सबके सब हो मरने आए। सिंह हमारे गरज रहे थे, शत्रु पर जैसे बरस पड़े थे। शीश गिर गए घाटी में, चोटी पर केवल धड़ पड़े थे। सिंह हमारे गरज रहे थे, सिंह हमारे गरज रहे थे। शत्रु पर जैसे बरस पड़े थे। शीश गिर गए घाटी में, चोटी पर केवल धड़ पड़े थे। यहाँ वहाँ चहुं दिशा में नर शरीर अब कटे पड़े थे। यहाँ वहाँ चहुं दिशा में नर शरीर अब कटे पड़े थे। शत्रु रण से भाग रहा था, वीर हमारे डटे खड़े थे। शोक नदी का पानी देखो शोणित से है लाल हुआ। शोक नदी का पानी देखो सोनित से है लाल हुआ। शत्रु को मार भगाने से वीरों का सीना विशाल हुआ। अब अंतिम 4 पंक्तियां मैं कविता की पढ़ना चाहूँगा। कैसा दृश्य वो रहा होगा, कैसा दृश्य वो रहा होगा जब हमारे वीर वीर गति प्राप्त करके स्वर्ग में पहुंचे होंगे। तो उस स्वर्ग के दृश्य का मैं वर्णन करना चाहूँगा। युद्ध के कुछ महारथी रक्त स्नेही स्वर्ग चढ़े हैं। युद्ध के कुछ महारथी रक्त स्नेही स्वर्ग चढ़े हैं। देवगण भी पुष्प लिए उनके स्वागत में खड़े हैं। देवगण भी पुष्प लिए उनके स्वागत में खड़े हैं। ऐसे वीरों के शौर्य से ही देश में आता है अमन। ऐसे वीरों के शौर्य से ही देश में आता है अमन। उन भारत माँ के वीरों को मेरा बारंबार नमन। उन भारत माँ के वीरों को मेरा बारंबार नमन। जय माँ भारती, जय हिंद।